हाय फ्रेंड्स आपण मैंने समस्ते बिजु पक्का घर योजना विषय निश्चित भाव में जानते बिजु पक्का घर योजन एवं वंचित रही हितकारी को मिलवा जाऊँगी 5,000 टंका। यही टंका आपण मैंने केमिति पाइपारे एवं यही टंका यही तारिख में आपण मानक जनवरी मसरे मिलवा जाऊँगी। तेबे आसतु टंका किपरि पाइबे एवं सूचना मिली 12 लाख हितकारी को पक्का घर योजन टंका मिलवाक जाऊँगी 5,000 टंका। तेबे आसतु संपूर्ण खबर जानिबा ता पूर्व कही रखुची चैनल को नुआ कर चैनल को सब्सक्राइब रखु पाखरस्थ बेल आइकन ऑल बटन प्रेस करने सहित वीडियो प्रथम से देखी रखु जहाँफल कि टंका केमिति पाइबे ताहा मध्य आपण माने जानि परिबे। सर्वप्रथमे आपको कही रखुची बिजु पक्का घर योजना हितकारी को वंचित रही पाखापाखि 12 लाख परिवार को जनवरी मसरे मिलवाक जाऊँगी। फास्ट वीक्रे सबू समस्त को मिलवाक जाऊँगी 5,000 टंका मिल किंतु सूचना मिली 3,000 टंका ऑलरेडी 31 पक्का घर हितकारी को मिल सारी। सेपरी जदि आपन को मिली निहाती भाव कमेंट करूँ। बाकी रही लोक मान जो मैंने सब बाकी रही एवं तो सूचना मिली 12 लाख हितकारी को टंका मिल यही टंका आपन को केमिति मिल आपण मनरे निश्चित भाव प्रश्न उठुव। तो फ्रेंड्स जिते बड़े आपण मैंने एप्लाय करेंगे एप्लाय समय देखिए आपण मानक बोनस टंका दिखाई से टंका कौ एकाउंट आसो आपण मैंने भल भाव जानते। जदि जानी ना ताले आपण मानक चेक करिया पड़ो कौ एकाउंट रे केते टंका आसला जहाँफल कि से एकाउंट को एबे ट्रांजेक्शन करने जाऊँगी। बिजु पक्का घर योजना एवं आवास योजना रे आपण मानक 8,000 टंका एकाले मिलवाक जाऊँगी घर मरामती। तो फ्रेंड्स सी गोटे छुटिया लाटेस्ट अपडेट आपण मान आशा करुँची छोट इनफर्मेशन हिसाब से बहुत सारा हेल्प नहीं जदि वीडियो भल लगे वीडियो गोटे लाइक करेंगे और आपंकर सांग साथी मान को शेयर करेंगे जहाँफल कि नुआ नुआ लाटेस्ट अपडेट आपण मैंने सर्वप्रथम पाइपर। तो फ्रेंड्स रोची बाय बाय टेक केयर नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट में आ गोटे नुआ अपडेट जहाँ आपण मैंने देखिपारे।